हेलो गेमर्स। सो वेलकम टू माय चैनल डॉन ऑफ गेमिंग। सो आज क्या है ना दोस्तों, आज कुछ अलग वीडियो है। आज कोई गेम प्ले नहीं है, कोई पबजी का चैलेंज नहीं है, कुछ भी ऐसा नहीं है। आज वीडियो है कुछ अलग। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा चल। सो आपको आप लोगों को तो ये तो पता ही होगा कि गेमिंग के लिए, प्रोग्रामिंग के लिए या ग्राफिक डिज़ाइनिंग के लिए, कुछ भी के लिए एक हाई एंड पीसी का ज़रूरत होता है। और हाई एंड पीसी के लिए अच्छा हाई एंड पेरिफेरल होना भी बहुत ज़रूरी होता है। सो एज बहुतों को नहीं पता होगा कि मैं अपना गेमिंग करता हूँ अपना गेमिंग लैपटॉप से। मेरे पास इतना हाई एंड डेस्कटॉप नहीं है, इट्स जस्ट अ नॉर्मल या गेमिंग लैपटॉप है, लेकिन उतना भी हाई एंड नहीं है। सो अभी मैं शुरू किया हूँ सेटअप रेडी करना। तो दिस इज़ वन विथ विच आई एम स्टार्टिंग। Congratulations! लेट्स स्टार्ट फिर। देखते हैं। सो आप देख पा रहे हैं ये प्रीमियम मैकेनिकल कीबोर्ड है। जेब्रॉनिक्स का लोगो है। जेब्रॉनिक्स जेब मैक्स प्रो है। सो ये आप देख पा रहे होंगे शायद, जेब्रॉनिक्स मैक्स प्रो। RGB कीबोर्ड है, फुल RGB, ट्रू RGB जो होता है ना, मतलब RGB का एक्चुअल मीनिंग जो होता है रेड ग्रीन ब्लू। मतलब इस तीनों कलर रहेगा एक स्विच में, एक ही स्विच में ये तीनों कलर जल पाएगा। कभी कभी ऐसा होता है कि ट्रू RGB नहीं होता, वो ऐसा होता है कि मतलब कोई एक स्विच में ग्रीन जल रहा तो वो ग्रीन ही जलेगा, कभी ब्लू नहीं जलेगा, कभी रेड नहीं जलेगा, ऐसा आता है। सो चलो अभी खोलते हैं। वाह, पैकिंग बहुत ही सही है भाई। पैकिंग आई थिंक रिफ्लेक्ट आ रहा है आप लोगों को। बहुत ज़्यादा अच्छा स्पॉट नहीं है। अभी शायद ठीक है। पैकिंग सही है। तो बहुतों को पता नहीं, ये फुल्ली मैकेनिकल एंटी घोस्टिंग नहीं है, उससे भी अच्छा कुछ है। एन की रोलर है इसमें। समझ ही पाओ आप, जो जिन जिन लोगों को पता है वो समझ गए होंगे कि ये एन की रोलर क्या है। एंटी घोस्टिंग से बहुत ही अच्छा है। काफ़ी भारी है यार, 1.3 kg अप्रॉक्स कंपनी बोलता है डिटेल्स में। इसमें ब्रीडेड केबल है, ब्रेडेड केबल्स, अच्छा क्वालिटी का USB पोर्ट है। या फीलिंग्स बहुत ही अच्छा लगता है। सो ये है एक्चुअली ऑटोमो, ये आता है ऑटोमो ब्लू स्विचेस के साथ। रेड नहीं, जिनको पता है कि मैकेनिकल कीबोर्ड 3 टाइप से होते हैं। ओके, मतलब 3 टाइप के स्विचेस के साथ आता है। वो है ब्लू, रेड एक्चुअली सबसे नीचे होता है रेड, जो एक्चुअली क्लिकी होता है, बहुत आवाज़ करता है। क्लिकी गेमिंग के लिए बहुत ही सेटिस्फाइंग होता है सुनने के लिए। और जो उसके ऊपर वाला आता है वो ब्लू होता है, मतलब मेरा वाला ये वाला ब्लू स्विचेस का है। और सबसे ऊपर वाला जो है, मतलब लीनियर स्विचेस जो होता है वो है ब्राउन स्विचेस। सो अब उस ये स्विचेस बनाने वाला जो कंपनी है, मतलब सबसे अच्छा वाला कंपनी जो है चेरी MX। सो ये चेरी MX का नहीं है, लेकिन काफ़ी हद तक चेरी MX का फीलिंग 90%, नॉट 90%, अप्रॉक्स 70% तक दे देगा। ये ऑटोमो ब्लू स्विचेस है। सो ये काफ़ी सही है। ठीक है, ये खुल जाता है कैसे भी करके। ये देखिए, ये है, आप शायद देख पाएंगे, ये ऑटोमो ब्लू स्विचेस है। ये प्रेस करने से फिर लग गया। सो ये है बात। ये फुल साइज कीबोर्ड है विथ 104 कीज। ओके, 18 LED लाइट मोड्स, 12 मल्टीमीडिया कीज विथ 12 मल्टीमीडिया कीज, एंड फुल
फुल मतलब एन की रोल ओवर फुल ही होता है। मतलब अब बोल देता हूँ, एंटी घोस्टिंग क्या होता है ना, जब आप गेमिंग करते हो कभी कभी ऐसा होता है कि आपको WD एक साथ दबाने के बाद कोई और स्विच भी दबाना पड़ता है। तो एंटी घोस्टिंग में वो होता है कि 4 से ज़्यादा जब दबाओगे तो 6 7 तक 8 तक वो हेल्प करता है। और इनके रूलर जो होता है वो सब स्विच एक साथ आप दबा पाओगे और सब एक साथ ही फंक्शन करेगा विदाउट एनी प्रॉब्लम। ओके, सो ये है वो चीज़। और अभी इसका बिल क्वालिटी में जाए तो सही सही में बहुत ही भारी है। पीछे एज आई कैन सी मेटल फिनिश है, ओके, लेकिन सामने फाइबर का है, बट स्टिल इट्स वेरी ड्यूरेबल। सो आई फील इन माई ओपिनियन ये मेरे को पड़ा है कि इट्स 3758 का। ओके, सो आई फील ये प्राइस में ऐसा मैकेनिकल कीबोर्ड जेब्रॉनिक्स के अलावा और कोई नहीं देख सकता। हालांकि मार्केट में बहुत ही अच्छा अच्छा कीबोर्ड्स है, लेकिन वो बहुत हाई एंड्स है, उसका हाई प्राइस भी बहुत हाई है। और हालांकि आप देख सकते हैं यहाँ इसका रबर ग्रिप है, डबल इंजेक्शन की कैप्स है, मतलब ये आपका जो राइटिंग है, लिखा हुआ जो लिखावट है कभी उठेगा नहीं, मतलब ऐसा ही है, रहेगा बहुत टाइम तक रहेगा। और हाँ, ये 50 मिलियन की स्ट्रोक्स के साथ आता है इसका लाइफ स्पैन। ओके, और इसका जो की प्रेशर है वो 55 ग्राम्स तक ड्यूरेबल ले सकता है, मतलब ले सकता है। अब इसके ऊपर उठ के तो आप नाचेंगे नहीं, तो वो ठीक है, सही है, जितना है सही है। तो हाँ, तो ये मेरे को पड़ा, जो मैं बोल रहा था, ये मेरे को पड़ा 3758 रुपीज़ का अमेज़ोन से। सो आई विल गिव द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, आप खरीद सकते हो वहाँ से। मुझे लगता है कि ये इस प्राइस के रेंज में बिगिनर्स के लिए सही है। सो ओके गाइस, दैट्स ऑल, थैंक यू एंड we'll see in next gameplay. Till then, do subscribe, like, share, comment, and don't forget to hit the bell button. Thank you.